हेलो एवरीवन, वेलकम टू लेट्स रिवाइज इट। स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल लेट्स रिवाइज इट में। आज हम सीजीएल टाइपिंग टेस्ट के बारे में आपको कंप्लीट डिटेल देंगे। कैसे तैयारी करनी है, अगर आप एक्सपर्ट हैं तो कैसे तैयारी करें, अगर आप बिगिनर हैं तो कैसे तैयारी करें। साथ ही साथ हमारे एक भैया जो कि खुद सीजीएल 2 बार निकाले हैं, उनसे भी जानेंगे कि फिजिकली आपको खुद को कैसे तैयार करना है। ठीक है, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले जो बेसिक नियम है वो जान लीजिए। ये टेस्ट आपका जो होगा, जो डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट इसको बोला जाता है टेस्ट, ये उसी दिन होगा जिस दिन आपका जो थ्योरी एग्जाम है वो 15 मिनट का समय रहता है। 2000 की डिप्रेशन आपको करने हैं। अब पहली बात एकदम देसी भाषा में मैं आपको समझा देता हूँ। आपको इस पॉइंट पे ध्यान देना ही नहीं है। आपको ये दिमाग में रखना है कि आपको एक पैसेज दिया जाएगा जिसको आपको 15 मिनट में खत्म कर देना है। दैट्स इट। 25 वर्ड पर मिनट आपका स्पीड है, 30 वर्ड पर मिनट है, 35 वर्ड है, उससे मैटर नहीं करता है। अगर आप 2000 की डिप्रेशन और 15 मिनट ये सब के चक्कर में रहोगे, आप खुद का टाइम वेस्ट करोगे। आपको ये ध्यान रखना है, आपके सामने जो पैसेज है उसको आपको 15 मिनट में खत्म कर देना है। ठीक है, नेक्स्ट। कितना परसेंटेज ऑफ एरर अलाउड है? तो देखो, अनरिजर्व के लिए 20%, ओबीसी के लिए 25 और अदर कैटेगरी के लिए 30%। अब ये कैलकुलेट कैसे होता है, इसके लिए दो फंडा समझो। एक होता है फुल मिस्टेक, एक होता है हाफ मिस्टेक। देखो, अगर आप वर्ड मिस कर रहे हो, वर्ड एक्सचेंज कर रहे हो, वर्ड गलत कर रहे हो स्पेलिंग, तो ये सभी आपके फुल मिस्टेक है। जैसे अगर आपको वर्ड दिया हुआ है लेटर और आपने लगा दिया लेटर्स, ये भी गलत हो जाएगा आपका। अगर आपको वर्ड दिया हुआ है स्पेलिंग और आपने लगा दिया स्पीलिंग, सिपलिंग, तो ये आपका फुल मिस्टेक में काउंट होगा। अगर आपको वर्ड दिया गया है मिस्टेक और आपने केवल मिस आ गए, एक हटा दिया उसमें से, यानी इनकम्प्लीट वर्ड है, ये भी आपका फुल मिस्टेक है। अगर आपको दिया हुआ है इंग्लिश और आपने इंग्लिश में और कुछ ऐड कर दिया, इंग्लिशाइजेशन ऐसे करके, ये भी आपका गलत है, एडिशन भी नहीं करना है। अगर आपने वर्ड को एक्सचेंज कर दिया तो भी आपका वर्ड गलत हो जाएगा, यानी ये सभी फुल मिस्टेक है। नेक्स्ट, हाफ मिस्टेक क्या होता है? जनरली जो पंचुएशन एरर, अगर आपको एक्सक्लामेटरी मार्क है तो एक्सक्लामेटरी मार्क, फुल स्टॉप तो फुल स्टॉप, इसके अलावा अगर आपने कुछ चेंज किया, फुल स्टॉप की जगह क्वेश्चन मार्क लगा दिया, दैट इज ए पंचुएशन एरर, वो हाफ आपके मिस्टेक में काउंट होगा। अगर आप जबरदस्ती का कैपिटल वर्ड यूज कर रहे हैं, कैपिटल लेटर यूज कर रहे हैं, वो आपका हाफ मिस्टेक है। स्पेस अगर आप कम ज्यादा कुछ दे रहे हैं, जितना स्पेस है उससे ज्यादा स्पेस दे रहे हैं, दैट इज ए स्पेसिंग एरर, हाफ मिस्टेक। टैब की आप यूज नहीं कर रहे हैं पैराग्राफ के बाद स्पेस देने के लिए, वो भी आपका एक पैराग्राफिक एरर है, यानी हाफ मिस्टेक में काउंट होगा। ठीक है, अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। आपने टोटल सब चीज आपने कर लिया, टाइप कर दिया, टोटल मिस्टेक मान लो आपके हो गए, फुल मिस्टेक 50, हाफ मिस्टेक 30, यानी टोटल जो मेरा मिस्टेक है वो हो गया 80। ठीक है, अब कैलकुलेट कैसे होता है? तो टोटल मिस्टेक मेरा 80, टोटल की डिप्रेशन कितने थे? 2000। 80/2000 करो, इंटू 100 करो परसेंटेज के लिए, तो जो वैल्यू निकल के आता है वो है 4%। ठीक है, आपको कितना वैल्यू अलाउड था? 20 से 30%। हाँ, कुछ पोस्ट के लिए ये जो क्राइटेरिया है ये और कम है। ठीक है, कुछ पोस्ट के लिए ये क्राइटेरिया और कम है, लेकिन अगर आप 4% करते हैं एरर, आप जो भी हायर पोस्ट हैं, जो अच्छे पोस्ट हैं, उसके लिए भी आप एलिजिबल हैं, उसमें भी आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। तो आप 80 से 100 मिस्टेक मैक्सिमम, मैक्सिमम हाफ फुल मिस्टेक मिलाकर आप 80, 90, 100, इससे ज्यादा मत करना। तो कैसे अवॉइड होगा फुल मिस्टेक या हाफ मिस्टेक, वो देखते हैं। सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट, लाइन मिस नहीं करना है। आप जब पूरा कंप्लीट कर लो पैसेज, सबसे पहले आप वर्ड बाय वर्ड मत मिलाओ, सबसे पहले लाइंस गिन लो। अगर वहां 15 लाइंस हैं, आपके पैराग्राफ में भी उतने लाइंस होने चाहिए, क्योंकि अगर आपने लाइन मिस कर गए तो हो सकता है कि आपका जो एरर परसेंटेज है वो 20 का भी पार कर जाए। ठीक है, तो आप किसी कैटेगरी में क्वालिफाई नहीं करने वाले हो फिर। तो लाइन मिस नहीं होना चाहिए, सबसे पहले आपको यही जांचना है। ठीक है, वर्ड्स आपको गलत नहीं लिखने हैं। थोड़ा बहुत स्पेसिंग एरर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, उतना एरर अलाउड है आपके लिए। इनकम्प्लीट वर्ड नहीं लिखना है, आपको हड़बड़ाना नहीं है, हाथ को शांत रखना है। बहुत सारे लोगों के हाथ जो शिवर करने लगते हैं, हाथ से पसीना चलने लगता है टाइमिंग का, तो ज्यादा इस पे आपको ध्यान नहीं देना है। एक्यूरेसी बहुत ज्यादा जरूरी है।
स्पीड भी जरूरी है, लेकिन स्पीड आपका फिर भी हो जाएगा, अभी भी टाइम है। एक्यूरेसी पे आप ज्यादा ध्यान दो, लाइन मिस मत करना, ठीक है। देखो सेम पॉइंट में दिया हुआ है कि टैब की से आपको स्पेस देना है पैराग्राफ के बीच में, और पंचुएशन मार्क के बाद, जैसे मान लो ये देखो ये कॉमा है यहाँ पे, ठीक है, तो इसके बाद एक स्पेस यहाँ दिया हुआ है, ये स्पेस अगर आप नहीं दोगे तो ये हाफ मिस्टेक में आ जाएगा, ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान देना है। नेक्स्ट, अब कौन सा सॉफ्टवेयर हम यूज करेंगे? अगर आपने आज से स्टार्ट किया है, आज सुबह से अगर आपने पढ़ना स्टार्ट किया है टाइपिंग के लिए, सबसे पहले आप सॉफ्टवेयर यूज करो टिप 10। ये सॉफ्टवेयर आपको ऑनलाइन अवेलेबल है, फ्रीवेयर है, फ्री अवेलेबल है। इस पे आप पहला 5 दिन से अपना हाथ क्लियर करो। हाथ क्लियर मतलब हाथ बैठाओ कीबोर्ड पे। कीबोर्ड एक्सटर्नल यूज करना, कभी भी लैपटॉप का कीबोर्ड यूज मत करना। कीबोर्ड आपको एक्सटर्नल यूज करना है। पहले हाथ बैठा लो कि कहाँ पे ए है, कहाँ पे एस है, कहाँ पे क्वार्टी है, ये सब आप हाथ बैठा लो। उसके बाद आइदर आप टाइपिंग मास्टर यूज करो, सोनी 10 सॉफ्टवेयर यूज करो, या ओलिव बोर्ड पे आप प्रैक्टिस करो। कहीं पे भी प्रैक्टिस कर सकते हो, डजेंट मैटर। सामने आपका पैराग्राफ रहेगा, आपको टाइप करना है। कीबोर्ड पर देख देख के टाइप मत करना, क्योंकि ये प्रोसेस में आप बहुत लेट कर जाओगे। तो आप पहले टिप 10 सॉफ्टवेयर पे 5 से 7 दिन समय बिता लो। अगर आप रोज 10-10 पैराग्राफ 5-5 पैराग्राफ भी करते हो, एग्जाम से पहले अगर आपने 100 से 120 पैराग्राफ कर लिए, पैसेज कर लिए, वो मोर देन इनफ है। आपको क्वालिफाई ही करना है, इसमें आपको 100% स्कोर नहीं करना है, ठीक है। नेक्स्ट, अब आपको मैं दिखाता हूँ कि भैया आपको फिजिकली बताएंगे कि क्या गलती करते हो, क्या उसको कैसे उसको सही करना है। तो देखिए, सबसे पहले भैया आपका पोजीशन आप देखिए बैठने का। सबसे बड़ी गलती यहाँ पे ये हो रही है कि ये बेड पर बैठे हुए हैं। दूसरी चीज, ये जो टेबल यूज कर रहे हैं, ये स्टडी टेबल यूज कर रहे हैं बेड पे। आपको एग्जाम में ये सिनारियो देखने को नहीं मिलेगा। आपका पैर नीचे होना चाहिए, जो आपका बड़ा वाला टेबल है उस पे आपको प्रैक्टिस करना होगा। इस टेबल पे कंजेस्टेड टाइप का आपको यूज नहीं करना है। तो घर में आप प्रैक्टिस करते समय ये ध्यान देना, ठंड का समय है, इसका मतलब ये नहीं कि कंबल में बैठकर आप प्रैक्टिस करो, उससे आपको फायदा नहीं होगा, क्योंकि अल्टीमेटली ये सब चीज मैटर करता है। सेकंड, अब देखो इनका, ये अब सही पोजीशन है। आपका स्ट्रेट फॉरवर्ड इनका जो पोस्चर है वो देखो, एकदम स्क्रीन के सामने है, न बाएं न दाएं, कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं, कोई गाना वाना बीच में मत चलाना, फोन एकदम साइलेंट में रखो, और बस फोकस ये करना है कि पैराग्राफ 15 मिनट, पैराग्राफ 15 मिनट, आपका जो भी पैसेज है उसको 15 मिनट में आपको कंप्लीट करना है। उसके बीच में किसी का कॉल आए एकदम इग्नोर। ये सब चीज बेसिक चीज आप ध्यान दो, क्योंकि समय बहुत कम है। भैया ऑलरेडी 2 बार ये निकाल चुके हैं, तो ये आपको इसलिए ये बता रहे हैं, ठीक है। आपको ये टिप मैटर नहीं करता है कि आप 3 उंगली से टाइप करते हो या 10 उंगली से टाइप करते हो। अगर आपके दो यानी आपका पैसेज कंप्लीट हो रहा है 15 मिनट में, वो मैटर करता है, ठीक है। तो आपको लाइन मिस नहीं करना है, सॉफ्टवेयर मैंने बता दिया। पोस्चर कैसे घर में आपको एग्जाम वाला माहौल तैयार करना है वो मैंने आपको बता दिया। तो आई होप मैंने आपको सारा डाउट क्लियर कर दिया है। तो ज्यादा आप एरर परसेंटेज के पीछे मत भागो, अपने एक्यूरेसी पे ध्यान दो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हमारा चैनल आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। थैंक यू, गुड लक फॉर एग्जाम, बाय।